दोस्तों अगर आपको भी आपकी फेसबुक स्टोरी को ओपन करने पर यहाँ पे साउंड सुनाई नहीं दे रहा है, यानी कि किसी की भी स्टोरी आप यहाँ पे ओपन कर रहे हैं लेकिन आपको उसका साउंड सुनाई नहीं दे रहा है, तो आज का वीडियो सिर्फ आपके लिए है। क्योंकि आज के वीडियो में आप लोगों को इसी प्रॉब्लम का सोल्यूशन बताने वाला हूँ कि आपकी फेसबुक स्टोरी में आप जो स्टोरी वगैरह देख रहे हैं उसमें आपको साउंड क्यों सुनाई नहीं दे रहा है और इस प्रॉब्लम को आप किस तरह से फिक्स कर सकते हैं, किस तरह से अपनी स्टोरी के साउंड को वापस ला सकते हैं। तो अगर आप भी इसके बारे में डिटेल से जानना चाहते हैं कि फेसबुक स्टोरी साउंड प्रॉब्लम को आप किस तरह से ठीक कर सकते हैं, तो आज के इस वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से लेकर आखिर तक पूरा जरूर देखिएगा। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि इन फ्यूचर में आप लोगों के लिए जो भी वीडियोज अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों अगर आपकी भी फेसबुक स्टोरी में या फिर किसी की भी स्टोरी को प्ले करने पर आपको साउंड सुनाई नहीं दे रहा है, तो इसके लिए आपको करना क्या है कि सबसे पहले आपको अपनी फेसबुक की एप्लीकेशन पर लॉन्ग प्रेस करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे ऐप इन्फो में चले जाना है। ऐप इन्फो पे जैसे आप टैप करेंगे आप इस वाले ऑप्शन में आ जाएंगे। अब अगर आपके फोन में लॉन्ग प्रेस करने पर ऐप इन्फो का ऑप्शन नहीं आता है तो उस कंडीशन में आप क्या करेंगे कि आपको अपने फोन की सेटिंग में जाना है। मोबाइल की सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आपको एप्स या फिर एप्लीकेशन या फिर ऐप मैनेजर के नाम से एक ऑप्शन मिलेगा, आपको इसमें चले जाना है। इसके बाद मैनेज एप्स पे जाएंगे तो आपके फोन की सभी एप्लीकेशन की लिस्ट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। इस लिस्ट में से अब आपको अपनी फेसबुक की एप्लीकेशन को सर्च कर लेना है। अगर आप इस तरह से सर्च नहीं कर पा रहे हैं तो यहाँ पर सर्च बार पे जाएंगे और यहाँ पर आपको फेसबुक टाइप करना है तो आपकी फेसबुक की एप्लीकेशन मिल जाएगी। इस पर टैप करेंगे आप उसी वाले ऑप्शन में आ जाएंगे ऐप इन्फो में। इसमें आने के बाद अब आपको सबसे पहला काम तो ये करना है कि यहाँ पे आपको क्लियर डाटा पे जाना है और यहाँ से आपको क्लियर कैशे कर देना है। आपको क्लियर डाटा नहीं करना, सिर्फ आपको क्लियर कैशे करना है। इसके बाद एक बार फोर्थ स्टॉप कर देना है इसको और फिर से आपको इनेबल कर लेना है। इसके बाद में यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है डाटा यूजेस का, आपको इस पे जाना है और नीचे की साइड आके यहाँ पे आपके सभी ऑप्शन आप देख लेना है। बैकग्राउंड डाटा, वाईफाई डाटा, सिम1 डाटा, सिम2 डाटा, ये आपके इनेबल है या नहीं। अगर ये डिसेबल है तो आपको इनको इनेबल कर लेना है। इतना सेटअप आपको यहाँ पे कर लेना है। इसके बाद में अब आपको करना क्या है कि आपको चले जाना है अपने प्ले स्टोर पे जाने के बाद सर्च बार पे जाएंगे और यहाँ पे आपको फेसबुक सर्च कर लेना है। फेसबुक सर्च करने के बाद अगर आपको यहाँ पे इस तरह से अपडेट देखने को मिलता है तो सबसे पहले आपको अपनी फेसबुक की एप्लीकेशन को अपडेट कर लेना है। अब जैसे आप अपडेट कर लेंगे आपकी प्रॉब्लम यहाँ पे फिक्स हो जाएगी। लेकिन अगर इतना सेटअप करने के बाद भी आपकी स्टोरी में साउंड सुनाई नहीं दे रहा है तो उसके लिए आपको क्या करना है कि फिर से आपको अपनी फेसबुक को ओपन करना है, अपने 3 डॉट पे जाना है। 3 डॉट पे आने के बाद स्क्रॉल डाउन करके नीचे की साइड आएंगे और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा हेल्प एंड सपोर्ट का, आपको इस पे चले जाना है। हेल्प एंड सपोर्ट पे टैप करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं रिपोर्ट अ प्रॉब्लम, आपको रिपोर्ट अ प्रॉब्लम पे चले जाना है। रिपोर्ट अ प्रॉब्लम वाले ऑप्शन पे टैप करने के बाद यहाँ पे रिपोर्ट प्रॉब्लम पे टैप करेंगे। इसके बाद में आपके सामने यहाँ पे क्रिएटिंग रिपोर्ट का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको इस तरह का इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पे आपको इंक्लूड पे टैप करना है और इंक्लूड पे टैप करने के बाद यहाँ पे आपको सभी ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो हम यहाँ पे स्टोरी वाली प्रॉब्लम आ रही है तो हम यहाँ पे स्टोरी को सिलेक्ट करेंगे, तो स्टोरी को हम यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पे सर्च कर लेंगे। स्टोरी सर्च करने के बाद अब आपको यहाँ पे टाइप करना है दोस्तों स्टोरी साउंड प्रॉब्लम। तरह से आपको यहाँ पे स्टोरी साउंड प्रॉब्लम या अच्छे से आपको डिस्क्राइब कर देना है और अपनी स्टोरी का एक स्क्रीनशॉट लेके आपको यहाँ पे अपलोड कर देना है और अपलोड करने के बाद यहाँ से आपको सेंड कर देना है। इसके बाद फेसबुक की टीम आपके अकाउंट को यहाँ पे रिव्यू करेगी और आपकी स्टोरी में जो साउंड प्रॉब्लम है उसको फिक्स कर दिया जाएगा। तो इस तरह से अगर आपकी फेसबुक स्टोरी में आपको प्ले करने पर कोई साउंड सुनाई नहीं दे रहा है तो इन प्रोसेस को फॉलो करके आप अपनी प्रॉब्लम को यहाँ पे फिक्स कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको आज की जानकारी अच्छी लगी हो, वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि इन फ्यूचर में आप लोगों के लिए जो भी वीडियोज अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में।